Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। और इस वक्त दोपहर के 12:30 बजे हैं और इस वक्त लो प्रेशर जैसलमेर के ऊपर मौजूद है और जैसलमेर के अक्सर एरियाज़ में मूसलाधार और तेज़ बारिशें जारी हैं, जबकि सिंध के मगरबी एरियाज़ में, सिंध के मशरकी एरियाज़ में और सिंध के दूसरे हिस्सों में भी हल्की बारिशें स्टार्ट हो चुकी हैं, जबकि सक्खर जैकबाबाद के एरियाज़ में, शहदादपुर और उत्तर सिंध के कुछ एरियाज़ में मूसलाधार बारिशें गुज़िश्ता रात से जारी हैं। और अगर इस वक्त की बात करें तो इस वक्त भी सिंध के काफ़ी एरियाज़ में मूसलाधार बारिशें जारी हैं, जबकि इन बारिशों में दोपहर को मज़ीद इजाफा होगा और सिंध के अक्सर एरियाज़ में मूसलाधार और तेज़ बारिशें होंगी। और उसके साथ साथ खुशदार बलोचिस्तान के कुछ हिस्सों में भी आज अच्छी बारिशें होने वाली हैं, जबकि पंजाब के कुछ एरियाज़ में सियालकोट, लाहौर, जंग सदर, कुशाब के एरियाज़ में भी तेज़ बारिशें होंगी, जबकि ये बारिशों का सिलसिला मुसलसल आज भी चलेगा। आज रात, कल और परसों भी चलने के इम्कानात हैं और ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर जो कि आज और आज रात को जारी रहेगा, जो कि आज सिंध के अक्सर एरियाज़ में मूसलाधार और तेज़ बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे और सिंध के अक्सर एरियाज़ में अच्छी बारिशें होंगी। तो आप तो आप देख रहे हैं कि इस वक्त ये लो प्रेशर मौजूद है और ये आज शाम को सिंध के ऊपर आएगा और अपना मशरक़ी सिंध में पुका समेत, हैदराबाद समेत, उमरकोट, थर के अक्सर एरियाज़ में मूसलाधार और तेज़ बारिशें होंगी और अपर सिंध के काफ़ी एरियाज़ में भी मूसलाधार और तेज़ बारिशें होंगी। और ये बारिशों का सिलसिला जो कि संडे को भी जारी रहने के इम्कानात हैं और मंडे को न्यू स्पेल आएगा और पंजाब से लेकर सिंध तक और कश्मीर बलोचिस्तान तक मूसलाधार और तेज़ बारिशें होंगी। और मंडे को एक न्यू स्पेल दाखिल होगा, मंडे ट्यूसडे को, और उसकी वजह से भी इस पाकिस्तान के काफ़ी एरियाज़ में अच्छी खासी और तेज़ बारिशें होने के इम्कानात हैं। और इंशाल्लाह ताला न्यू अपडेट के साथ दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।